ये देखिए, ये हमने लोड अलग कर दिए हैं इसके। अब इसको साइड में रख देना, डिस्टर्ब करेगा। देखो उसके वो हाइड्रोलिक चैन नहीं लगा था, वो मत खोल, वो मत खोल। नीचे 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 हाइड्रोलिक ये है ना। हाँ, ये नीचे में हाइड्रोलिक लग रही है इसके। नहीं जरूरत तो कुछ खुद नहीं, वो खोलना पड़ेगा हाइड्रोलिक। नहीं, वो हाँ वही है फाटती बाहर आ जाएगा ऑटोमेटिक पूरा ले लेंगे तो वो कैसा फिटिंग भी करना पड़ेगा ना अपने को, वो अगर रहेगा तो। अब हम पूरे ये ड्रम को बाहर निकाल लेंगे जो है, और फिर इसे बाहर निकाल के इसके सारे स्क्रू निकाल के अभी हल्का हो गया, ड्रम को बाहर करेंगे। देखिए हमने पूरा ड्रम निकाल लिया, सारे स्क्रू खोलने पड़ेंगे। चलो अब उधर चलते, काफ़ी सारे स्क्रू लगे हुए जो है। अबे हाइड्रोलिक भी ला लिया क्या तूने साथ में इसका? चलो हम इसको रिमूव करते हैं। अच्छा, साथ में निकालते इसको खोल के ड्रम को बाहर उसके, और फिर क्या पोजीशन है हब की तो देखते हैं। मशीन लगेगी, स्क्रू मशीन हमने निकालना चालू कर दिए है जो है। बहुत टाइट है, पानी से ही खुलेगा। सारे नट खुल चुके हैं। अब हम ड्रम बाहर निकाल लिए जो है, और ये देखिए हब की पोजीशन तो सड़ चुका है पूरी तरह से, क्योंकि ये मशीन को 7-8 साल हो चुके हैं जो है, और प्रॉपर सर्विसिंग ना करने के कारण ऐसा होता है जो है। जो अपन सर्विसिंग नहीं करते हैं, यहाँ से खोल लेते हैं, पाउडर आता है इसका जो है इसको, तो इसे हम पूरा क्लीन करेंगे HCl लिक्विड से। अपने मार्केट में मिल जाता है 50 रुपए का 1 लीटर, इतना नहीं लगता है इसको, एक पाव में हो जाता है 50-100 ग्राम में जो है। तो अभी इसको क्लीनिंग चालू कर दिए हैं, मत देना उसको, और ये पूरा न्यू हो जाएगा जो है। ये इस तरह से क्लीनिंग हो जाएगा पूरा, जब हम इस पर वाटर डालेंगे तो पूरा न्यू जैसा टैंक आ जाएगा। ये आशीष भाई हमारे क्लीनिंग कर रहे हैं अच्छे से उसे, ड्रम को। हमने जेट सर्विसिंग चालू कर दी है इसकी अभी, और ये पूरी तरह से क्लीन हो गया है ड्रम। जैसे जेट सर्विसिंग कंप्लीट हो जाती है, इसके बाद में फिर हम जो है हब का इंस्टॉलेशन करेंगे। जिस तरह से जैसे खोले थे उसी तरह उसको वापस से इंस्टॉल करेंगे, फिट करेंगे मशीन को, और फिर मशीन फिर से वर्किंग में शुरू हो जाएगी जो है। ये देखिए ड्रम पूरी तरह से क्लीन हो गया, एकदम न्यू जैसा जो है। इसको HCl से झूले थे। ये है हमारा हब जो है, हमने दूसरा हब डाले हैं, क्यों नया काफ़ी महंगा पड़ रहा था, तो हमारे पास सेकेंड हैंड अवेलेबल था, इसलिए हम सेकेंड हैंड हब लगा देंगे जो है इसमें। नया पड़ जाता है 2,500-3 हज़ार रुपये का जो है हब। ये पुराना हब था तो अपने रिलेटिव ही थे, तो उनको कम में लगा दिया 1,000 रुपये में। देखिए पूरी तरह से क्लीन हो चुका है ये ड्रम भी अपना। और जेट सर्विसिंग का फ़ायदा ये है कि कोई भी पार्टिकल्स उसमें नहीं बचते, जो भी डस्ट रहता है, रस्ट, वो प्रेशर से रिमूव हो जाता है। बाकी तो HCl से हो ही जाता है, ड्रम को HCl से ही करना पड़ता है, स्टील ड्रम। उसको अपन उससे जेट सर्विसिंग से कर सकते हैं क्लीन जो है पूरी तरह से। जेट पम्प नहीं भी है आपके पास में तो आप नॉर्मल प्रेशर लगा के फिर HCl डाल के सारे इसमें ड्रम में आप वॉशिंग कर सकते हो।
सब लोग एफर्ट नहीं कर पाते जेट पंप जो है, इस वजह से हमारा काम ही है, एसी सर्विसिंग का भी काम है, इसलिए हमने लेके रखे हैं जेट पंप। देखिए पूरी तरह से क्लीन हो चुका है अभी हमारा ड्रम, एकदम न्यू जैसा। अब इसमें हब इंस्टॉल करेंगे, दूसरा वाला, ये इसको हब बोलते हैं हम लोग, कई लोग इसको तो इसका बेस भी बोलते हैं, अलग अलग सब लोग बोलते हैं, स्पाइडर भी बोलते हैं कई लोग इसको, पर उसका बेसिकल टेक्निकल नेम हब है। आप ऑनलाइन भी सर्च करोगे तो हब के नाम से ही आपको डालना पड़ेगा, तभी सर्च होगा वो। आपको कुछ स्पाइडर या फिर 3 पैर उसका ऐसा कुछ डालोगे नाम तो नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, तो मेरी वीडियो को प्लीज़ शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक भी करें जो है, और आपको ऐसी वीडियो देखने मिलती रहेगी, उसके लिए आप मुझे सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, मिस्टर एक्सपेरिमेंट पाही। थैंक यू फ्रेंड्स। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे जो है, और जिस तरह से हमने पूरा रिमूव किए थे पार्ट्स उसके, उसी तरह से इसको इंस्टॉल कर देंगे और फिर वापस से हम मशीन ऑन कर देंगे तो हमारी मशीन ऑन हो जाएगी। हो गया हमारा रिप्लेसमेंट जो है, हमें हब चेंज करना था, हमारा रिप्लेसमेंट हो गया हब का। थैंक यू फ्रेंड्स। ये देखिए हम स्क्रू कस रहे हैं, स्टील के स्क्रू लगाना ज़रूरी है इसमें जो है, अदरवाइज़ अंदर पानी में रहते हैं पार्ट्स तो वो सड़ जाएंगे जल्दी जो है, तो कोई फ़ायदा नहीं होगा उसका। लोहे के अगर हम लगाएंगे उसमें, वो सड़ने के कारण हब तो अच्छा रहेगा लेकिन उसके नट बोल्ट ही ख़राब हो जाएंगे तो कैसे चलेगा।